आपने कभी बिना किसी वजह के आसमान से आती अजीब सी आवाज़ सुनी है? एक ऐसी आवाज़ जो न कोई मशीन है, न कोई ट्रैफिक और न ही कोई तूफान, बस एक रहस्यमयी हम जो रात के सन्नाटे में कहीं दूर से आती लगती है। ये सिर्फ आपकी या मेरी बात नहीं है। दुनिया के अलग अलग हिस्सों में हजारों लोग इसी गूंज को सुनने का दावा कर चुके हैं। कोई कहता है ये धरती के अंदर से आ रही वाइब्रेशन है, तो कोई इसे किसी अनजान ताकत का संकेत मानता है। लेकिन सच क्या है, कोई नहीं जानता। क्या आपने कभी ऐसी कोई आवाज़ सुनी है, या ये सब दिमाग का खेल है?